आओ मम्मी ने बस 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 आइए हमारा कहाँ बोल इधर आइए इधर आइए আচ্ছা ঠিক আছে এখানে এখানে বেটা বেটা নিয়ে মাননীয় আমার স্থানীয় রাইজসকল প্লিজ টেক ইউর সিট আপোনালোকে বহক আৰু আপোনালোকে আটাৰ পৰা কাম কৰিছে খুবেই ভাল লাগিছে আৰু এতিয়া আমাৰ কামৰ শেষ পৰ্যায়ত আহি পাইছোঁ तो आप लोग के जाने आप लोग जानते हैं जो आज गांधी जयंती में ऑन द ओकेशन ऑफ गांधी जी बर्थ एनिवर्सरी गांधी जी का जन्म जयंती में स्वच्छ विकास अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 1914 में 1914 में राजघाट में ये इनॉग्रेट किए थे। गांधी जी का सपनों थे स्वच्छ विकास। इनको पहले बहुत स्वच्छ विकास का प्रोजेक्ट हुआ था, जैसे निर्मल अभियान, क्लीन सैनिटेशन प्रोग्राम 1999 सारे ऐसा। लेकिन हमारा जैसा मोदी जी का सपना इतना पॉपुलराइज इंडिया एंड वर्ल्ड में हुआ, इसको ब्रांड एम्बेसडर प्राइम मिनिस्टर खुद अपना झाड़ू लेके ही हिमसेल्फ टेक द ब्रूम एंड क्लीन द रोड्स। दिस इज द मेन इम्पॉर्टेंट थिंग बीइंग ए प्राइम मिनिस्टर और द ट्रू डेमोक्रेसी ऑफ द पीपल ऑफ इंडिया। तो इसीलिए हमारा रेल विकास मंच का सोसाइटी से हम लोग हमारा सामने में उपस्थित है हमारा वेस्ट ड्यू टू चीफ मिनिस्टर श्री रंजीत मजूमदार जी, एक्स डिप्टी मेयर श्री रोनिन सेन जी, आपका नाम सज्जन हक जी, और हमारा मेंबर्स रेल विकास मंच की प्रेसिडेंट मुकुट दास, एडवोकेट मधुमिता चक्रवर्ती, भवेश कलिता जी हमारा वर्किंग प्रेसिडेंट अवार्ड, मैं खुद एडवाइजर ऑफ द रेल विकास मंच, देवाशीष दास द सेक्रेटरी ऑफ द रेल विकास मंच एंड द ऑनरेबल सोसाइटीज एंड लोकल एरिया रेलवे पीपल ऑल्सो। तो हमारा अभी हम लोग पहले ये स्वच्छ विकास की एक रूप से पहले देवाशीष दास ने टू चीफ मिनिस्टर ऑफ असम श्री रंजीत मजूमदार जी को फेलिसिटेट करें। हमारा प्रेसिडेंट मुकुट दास जी फेलिसिटेट करेंगे श्री सज्जन हक जी। very experienced यहाँ का लोकल लीडर एंड एक्स डिप्टी मेयर श्री रोनिल सेन जी को फेलिसिटेट करेंगे। रियल शंकर दे रियल जी आप फेलिसिटेट करेंगे हमको रोनिल सेन। नमस्कार जी। तो आज स्वच्छ अभियान की शेष अंतिम पर्याय में हम लोग 8 बजे से शुरू किया था और ये हमारा ड्रीम है जो रेलवे जो प्रोजेक्ट है इससे वी वांट टू सेट अप ए गुड ब्यूटीफुल चिल्ड्रन पार्क। ये चिल्ड्रन पार्क बहुत दिन से नहीं हो रहा था, डिस्पाइट हिडिंग हमारा ये इसमें 10 साल लगा। रेलवे प्रोजेक्ट है, इसमें इतना बड़ा बड़ा गाछ बड़ा बड़ा पेड़ हो गया था, जंगल हो गया था। हमारा रेल विकास मंच से हमारा जो एफर्ट है
उसका ऊपर में सीनियर डीन है, चीफ मेडिकल डायरेक्टर्स, असिस्टेंट कमिश्नर जीएमएस सबको कोऑर्डिनेट करके इतना तक पर्याय में हम लोग ले आया। तो আপোনালোকৰ ওচৰত আমাৰ বিনম্ৰ অনুৰোধ যে আপোনালোকে আজিৰ উপস্থিত মাননীয় সকলক আমি সবেই মিলি পেলাই যাতে আৰু ভৱিষ্যতত ৰেল বিকাশ মঞ্চৰ জৰিয়তে আমি সকলো ৰাইজক আৰু কোঅৰ্ডিনেট কৰিব পাৰোঁ আৰু সহযোগ কৰিব পাৰোঁ, এই আশাৰে মই আমাৰ বক্তব্য শেষ কৰিম। अच्छा अभी एक सुनो, सुनो। अच्छा हमारा एक विनम्र अनुरोध है, हमारा जितना सफाई कर्मचारी है उन लोगों को हम एक को इतना तो हमारा परिस्थिति नहीं है, तो हमारा OSD टू चीफ मिनिस्टर बसन उनको हाथ से आपको एक सीनियर आप लोग बोलिए, उनको हम फेलिसिटेट करेंगे। आप लोग को जो इतना दिन से बोले उनको एक फेलिसिटेट हमारा OSD टू चीफ मिनिस्टर से मजूमदार जी। ठीक, बहुत ही अच्छा लगा उनको सजेशन। मेरा ये भूल गया था मैंने, ये बात हमारा सेक्रेटरी ने वो सजेशन दिया जो हमारा सीनियर को एक करना चाहिए, तो हमें रिमाइंड में भूल गया था, ये हमारा उचित था। तो ये मेरा प्रणाम, ये मेरा माफ़ कर दीजिएगा, जो हमारा भूल हो गया था, जो हमारा सेक्रेटरी मेरे को रिमाइंड कर दिया। ठीक है, तो अभी हमारा और कुछ है आपको देवाशीष जी? प्लांटेशन नेक्स्ट सिस्टम प्लांटेशन আজি 2 অক্টোবৰ আপোনালোক সকলোৱে জানে। এই 2 অক্টোবৰ আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ সকলোৰে মৰমৰ, সকলোৰে সন্মানীয় পৰম শ্ৰদ্ধাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই, ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী তেখেতে ৰাজঘাটত এই স্বচ্ছ ভাৰত অভিযানৰ আৰম্ভ কৰিছিল 2014 চনত। তো তেখেতে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ শাসনৰ দায়িত্বভাৰ লোৱাৰ পিছতে গান্ধীজীৰ যি আদৰ্শ আছিল, গান্ধীজীৰ আদৰ্শ আছিলে স্বচ্ছ ভাৰত, এইটো তেখেতৰ আদৰ্শ আছিল। তো সেই গান্ধীজীৰ আদৰ্শক তেখেতে কাৰুগত কৰি তেখেতে মনত সিদ্ধান্ত কৰিছিলে যে মোৰ যিমান দিন মই দেশত থাকিম প্ৰধানমন্ত্ৰী হৈ, সেই সময়ত মই মোৰ ফালৰ পৰা ৰাইজক উৎসাহিত কৰিবৰ কাৰণে আৰু ৰাইজক প্ৰেৰণা দিবৰ কাৰণে আৰু মই নিজেও স্বচ্ছতাক যদি আমি আগভাগ দিওঁ তেনেহ'লে আমাৰ জীৱন পদ্ধতিত ই এক বৃহৎ আমূল পৰিৱৰ্তনৰ সৃষ্টি কৰিব। এইটো তেখেতৰ মনত ভাৱ আছিলে আৰু তেখেতৰ মনত ভাৱটো গান্ধীজীৰ পৰা আহিছিলে যে গান্ধীজীয়ে যিটো সপোন দেখিছিল স্বচ্ছতাই সেৱা, আজি আমাৰ যিটো মন্ত্ৰ আমি দিছোঁ, শ্লোগান দিছোঁ স্বচ্ছতাই সেৱা, এই যিটো শ্লোগান তেখেতে দিছে মোদীজীয়ে, এইটো গান্ধীজীৰ শ্লোগান। মোদীজী কৈছে যে যদি আমি আমাৰ সমাজত যদি আমি পৰিষ্কাৰ হিচাপে আমি থাকোঁ তেতিয়াহ'লে বিভিন্ন আমাৰ বেমাৰ আজাৰৰ পৰা মুক্তি লাভ কৰিব পাৰোঁ। আৰু স্বচ্ছতাত এটা মন, এটা পৰিষ্কাৰ এটা ভাৱ থাকে মনত, একদম এটা আনন্দ, এটা মনৰ ভাৱ থাকে। আৰু আনন্দত কি আছে, আমি সিদ্ধি লাভ কৰোঁ। আমি আপোনালোকে সকলোৱে জানে এজন মানুহ যদি মানসিকভাৱে অলপ দুৰ্বল হয়, মানে অলপ দুৰ্বল হয়, তেতিয়া তেওঁ কি হয়, যিকোনো বেমাৰ আজাৰ এইবিলাকে তেওঁ আগুৰি যায়। তো এটা ডাঙৰ মানে বিষয়বস্তু হৈছে আনন্দ। আপোনালোকে যদি মনটো প্ৰফুল্লিত কৰি ৰাখিব পাৰে তেতিয়াহ'লে বিভিন্ন বেমাৰ আজাৰৰ পৰা